नमस्कार फ्रेंड्स। अगर आपको या आपके बच्चे को खांसी की प्रॉब्लम है, वैसे तो दिन भर में सही रहते हैं आप, लेकिन जैसे ही आप सोने के लिए लेटते हैं, आप पिल्लो पर सर रखते हैं सोने के लिए, वैसे ही खांसी बहुत ज़्यादा स्टार्ट हो जाती है। तो डोंट वरी, मैं आपको होम्योपैथिक मेडिसिन बताती हूँ। मेडिसिन इज़ ड्रोसरा। ड्रोसरा 200 में आप लेंगे और डाइल्यूशन में इसको लेना है और हल्के गर्म पानी में इसे दिन में 3 बार लें। इससे आपकी खांसी ठीक होगी और आपको आराम मिलेगा। अगर कोई सवाल है तो मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। थैंक यू।